एक शख्स अल्लाह अल्लाह कर रहा था। शैतान ने उसे कहा कि तू तो अल्लाह अल्लाह कर रहा है, उधर से तो कोई जवाब ही नहीं आता, क्या जरूरत है अल्लाह अल्लाह करने की। उसका दिल टूट गया, कहता है वाकई मैं तो रोज अल्लाह को याद करता हूं, उधर से कोई जवाब ही नहीं आता। तो सोया, रात को ख्वाब में हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम की ज़ियारत हुई। फरमाया अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया है कि तुझ तक ये पैगाम पहुंचाऊं कि मेरे बंदे, जो तेरे दिल में अल्लाह के जिक्र करने का